not one single acre of anyone's private land is getting affected in that, ठीक है. और एक भी घर, ये ऑन द रिकॉर्ड मैं आपको बता रहा हूँ, एक भी घर उससे डिमोलिश नहीं हो रहा. इन्होंने जो ना जबरदस्ती जो ना हमें जो घर से बाहर निकलते ना नोटिस दिया हम लोगों को, ना गवर्नमेंट की तरफ से कोई बच्चे बैठे आया, सीधा जो ना हमारे बीवी बच्चे को जो ना इस जानवर की तरह जो ना बाहर फेंक दिया इन्होंने. So I'm very proud of this fact and I'm very confident. वो you know लोग सारे हमारे ही लोग हैं. We are here to serve the people. लोगों का ट्रस्ट डेफिसिट भी है, ठीक है ना. माजी में शायद हमने कमिट किया हो कि नहीं कुछ नहीं होगा, फिर उसके बाद फिर भी वी बैक ट्रैक ऑन सर्टन थिंग्स. लेकिन आई एम क्लियर इन माई माइंड कि अभी जो चीज़ें मैंने कमिट की हैं वो उसी तरीके से जा रहा है, उसमें कोई ऑल्टरेशन नहीं है.